All and today we are going to start our biology lecture. And before starting my lecture, I want to show you the previous lecture or recap of the previous lecture by a video slide. So here is in the video of previous lecture. You can see in it. So we have started the last lecture with few of the introductory question you can see on your screen. So what do you mean by germline cell? How germline cells are produced, etc. What did the new baby cat cell call the other baby cat cell? And the answer of that, meiosis. So we started our topic, meiosis. Then we have seen the literal meaning of the meiosis. The word meiosis is derived from the myon, and then we have seen the definition of meiosis and differentiation of diploid and haploid cell. Discovery of meiosis was discussed. It was first seen in sea urchins, and later on it was described by Joseph van Benten. And preparatory phase, we have seen the preparation phases, interphase, and we have discussed the flow sheet diagram of the meiosis. Then we have discussed meiosis one phase in detail. In that, we have seen the division of that phases. Prophase one, we have discussed in detail. And we have seen that various steps of the prophase one, like synapses, bivalents or tetrades, chiasmata, and crossing over. And after that, we have discussed genetic recombination. And other points of the prophase one we have discussed in detail in the first lectures. So that was our first lecture. In the second lecture, we have discussed the further details which I am going to share through this PowerPoint. In second lecture, we have discussed the metaphase one, and after that we have discussed anaphase one, and you have seen in anaphase one the chromosome of each pair separated from each other, and we have also discussed the telophase one. Then we have studied the cytokinesis one in plants or in animals. First, we discussed it in animals, and then we have discussed it in plants. After that, we have discussed interkinesis, the preparation phase for the meiosis two. And we have seen here is a 1 point difference from the other interphase. So there is no S phase or so there is no duplication of chromosome in this phase. हमने इसमें देखा कि S phase नहीं है, क्योंकि S phase नहीं है तो duplication of chromosome भी नहीं है. और यहाँ पे हमने फिर meiosis two को देखा कि उसमें भी karyokinesis two और cytokinesis two है, और karyokinesis two further divide हो जाते हैं prophase two, metaphase two, anaphase two और telophase two में. और हमने फिर प्रोफेज टू में डिस्कस किया कि इट टेक्स
less time compared to prophase 1. और इन दिस फेज न्यूक्लियाई एंड न्यूक्लियर इन्वेल्प जो है डिसअपियर हो जाते हैं, कंडेंस हो जाते हैं, सेंट्रियोल जो है मुख्तलिफ पोल पर चले जाते हैं, स्पिंडल फाइबर बनाते हैं। और मेटाफेज 2 में हमने देखा कि जो क्रोमोजोम है वो अलाइन होते हैं इक्वेटर प्लेन पे, इक्वेटर प्लेट पे, और वो यहाँ पे सिस्टर क्रोमेटिड जो है एक दूसरे से अलहदा हो जाते हैं। सेंट्रोमियर्स यहाँ पे क्लीव होता है। मायोसिस 1 एनाफेज 1 में हमने देखा था कि जो सेंट्रोमियर है क्लीव नहीं हुआ था, लेकिन एनाफेज 2 में जो है सेंट्रोमियर क्लीव्ड हो रहा है और सिस्टर क्रोमेटिड एक दूसरे से अलहदा हो जाते हैं इन ऑर्डर टू मेंटेन द क्रोमोसोम नंबर। एंड टेलोफेज 2 में भी हमने देखा था कि ये रिवर्स ऑफ प्रोफेज है जिसमें न्यूक्लियर एनवेल रीफॉर्म हो जाता है, क्लीवेज होती है और सेल वॉल जो है फॉर्मेशन होती है और चार डॉटर सेल हमारे पास यहाँ पे आ जाते हैं। सो ये चीज़ें हमने डिस्कस की थी पहले दो लेक्चर्स में। तो आज हम फर्दर जो है स्टार्ट करने जा रहे हैं कि नेक्स्ट टॉपिक ऑफ द मायोसिस। सो नेक्स्ट टॉपिक इज सिग्निफिकेंस ऑफ मायोसिस। व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ मायोसिस, कि उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, कहाँ पे ये प्रोसेस जो है इस्तेमाल होता है, कहाँ पे इसका यूज़ होता है, आज हम वो डिस्कस करने जा रहे हैं। सो In first slide, you can see that the significance of meiosis for reproduction and inheritance was described in 1890 by German biologist August Weismann. तो August Weismann ने जो था significance of meiosis first time बताया 1890 में. So you need to remember this point. And what he told? He pointed out that meiosis was necessary not only to maintain the number of chromosome in the next generation but also to produce variation in the next generation. So he was the biologist or scientist jisne point out kiya tha ye baat ko ki meiosis ek aisa process hai jo ki next generation mein chromosome number maintain karne ke liye zaruri hai. और ना सिर्फ ये क्रोमोसोम नंबर को मेंटेन करता है बल्कि ये जो वेरिएशंस हैं नेक्स्ट जनरेशन में या जनरेशन टू जनरेशन वेरिएशंस होती हैं ये भी किसकी वजह से होती हैं, मायोसिस की वजह से। जैसा कि हमने प्रोफेज 1 में पढ़ा था सिनेप्सिस, क्रॉसिंग ओवर और क्यास्मेटा के प्रोसेस, तो वहाँ पे हमने देखा था कि इन स्टेप्स के जरिए जो है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होगा तो डेफिनेटली नेक्स्ट सेल्स में गैमेट सेल्स में वेरिएशन आएंगे और गैमेट सेल में वेरिएशन आएंगी तो उसकी वजह से जाइगोट में भी वेरिएशन आएंगी और जाइगोट में वेरिएशन आएंगी तो फ्यूटस और न्यू इंडिविजुअल में भी वेरिएशन आएंगी। तो इस तरह से माइटोसिस मायोसिस इज द प्रोसेस विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द वेरिएशन इन द next generation. So let's discuss these significance of the meiosis in detail. So here you can see that the first significance of meiosis is maintenance of chromosome number in next generation. So meiosis is essential for sexual reproduction. We have studied it clearly कि मायोसिस जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए ज़रूरी है क्योंकि इट इन्वॉल्व द गैमिट फॉर्मेशन, ये जर्म लाइन सेल्स में होता है तो इसलिए ये असेंशियल है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। और डिप्लॉयड गैमिट मदर सेल जो है या जर्म लाइन सेल जो है वो मायोसिस प्रोसेस के थ्रू गुजरता है और वो हैप्लॉयड गैमिट सेल प्रोड्यूस करता है। और जब गैमेट्स प्रोड्यूस हो जाते हैं, मेल और फीमेल गैमेट्स प्रोड्यूस हो जाते हैं तो वो दोबारा यूनाइट होकर जाइगोट बना देते हैं और वो जाइगोट जो है अंडरगोज रिपीटेड माइटोसिस डिवीजन एंड उससे एक नया इंडिविजुअल बन जाता है। तो इस स्लाइड में आप क्लियरली इन तीन स्टेप्स में देख सकते हैं कि मायोसिस जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए असेंशियल है। डिप्लॉयड गैमेट सेल जो हैं या जर्म लाइन सेल जो हैं वो मायोसिस
प्रोसेस के थ्रू गुजर कर हप्लाइड गमीट्स बनाते हैं, और वो हप्लाइड गमीट मेल गमीट और फीमेल गमीट दोबारा यूनाइट होके जाइगोट बना देता है, और जाइगोट फर्दर माइटोसिस के जरिए एक न्यू इंडिविजुअल प्रोड्यूस कर देता है। इस नेक्स्ट डायग्राम में आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फादर सेल है, फादर गैमीट सेल है, उसमें अगर रिडक्शन डिवीजन होगी, मायोसिस डिवीजन होगी, तो पहले जो है मायोसिस वन में 23 क्रोमोजोम होंगे, और फिर 23 क्रोमोजोम से फर्दर फोर हेप्लॉइड सेल में, फोर स्पर्म सेल्स में तब्दील हो जाएंगे जिनमें 23 क्रोमोजोम है। तो यानी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिप्लॉइड फादर सेल जो है हप्लॉइड फादर सेल्स बना रहा है, और इस सेम कंडीशन मदर सेल में भी है कि एक मदर सेल जो है वो मायोसिस प्रोसेस के थ्रू गुजरता है, और इसमें भी जो है वो एग सेल प्रोड्यूस होता है जिसमें 23 क्रोमोजोम होते हैं। तो इसका हप्लॉइड सेल्स का हमें फायदा क्या है कि गैमीट सेल अगर हप्लॉइड होंगे तो दोबारा जब ये मिलके जाइगोट बनाएंगे, दोबारा जाइगोट बनाएंगे, तो वहां पे जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है मेंटेन हो जाएगा। तो यानी मायोसिस प्रोसेस जो है नेक्स्ट जनरेशन में नंबर ऑफ क्रोमोसोम मेंटेन करता है। अगर यहाँ पे रिडक्शन डिवीजन ना हो तो नेक्स्ट जनरेशन में क्रोमोसोम डुप्लीकेट हो सकते हैं, जो कि एग्जिस्टेंस नहीं हो सकती, इंडिविजुअल की एग्जिस्टेंस के लिए खतरनाक है। अगर हमारा एक भी क्रोमोसोम कम या ज्यादा हो जाता है तो उसकी वजह से वो हमारी बॉडी जो है नॉर्मल नहीं रहती। किसी भी इंडिविजुअल की क्रोमोसोम नंबर ज्यादा या कम होने की वजह से बॉडी नॉर्मल नहीं रहती, इसको हम आगे जाके भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट सिग्निफिकेंस जो मायोसिस का बताया जा रहा है कि मायोसिस मेंटेन द नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन द नेक्स्ट जनरेशन। जैसे कि आप स्लाइड में देख सकते हैं कि फादर सेल भी हाफ नंबर ऑफ सेल क्रोमोसोम हमें हाफ जो है फादर से आ रहे हैं, और हाफ क्रोमोसोम हमें मदर से आ रहे हैं, और दोनों हाफ और हाफ मिलके एग्जैक्ट नंबर बना देते हैं 46, जो कि हमारे पेरेंट्स में है। होपफुली इट इज क्लियर। हियर यू कैन सी दैट कि फादर सेल और मदर सेल, जो मदर सेल एग सेल है और फादर सेल स्पर्म सेल है, दोनों जब यूनाइट होंगे तो वो क्या बनाएंगे, जाइगोट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 23 क्रोमोसोम जो है हमें मदर से आए, 23 क्रोमोसोम जो है फादर से आए, दोनों यूनाइट होके जाइगोट बन गया, और जाइगोट में 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम है, यानी 46 क्रोमोसोम है फीटस में। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि मायोसिस जो है नंबर ऑफ क्रोमोसोम जनरेशन टू जनरेशन, जनरेशन टू जनरेशन, जनरेशन टू जनरेशन मेंटेन करता है और इसको तब्दील नहीं होने देता। सो दिस इज द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ सिग्निफिकेंस ऑफ द मायोसिस। द नेक्स्ट सिग्निफिकेंस ऑफ मायोसिस फर्दर वी कैन सी इट इन फंजाई और प्लांट सेल्स। जिस तरह से इंसानों में जो है मायोसिस प्रोसेस जो है क्रोमोसोम नंबर मेंटेन करता है, इसी तरह ये फंजाई में भी और प्रोटोजोन में भी ये मेंटेन करता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं कि मैनी हप्लाइड फंजाई एंड प्रोटोजोन प्रोड्यूस हप्लाइड गैमीट सेल थ्रू मायोसिस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्पोरोफाइट जनरेशन है, ये जो है एक स्पोरोफाइट जनरेशन है। यहाँ मैं अपने पेन से आपको बताता हूँ कि ये जो है ये आप स्पोरोफाइट जनरेशन है। स्पोरोफाइट जनरेशन में मायोसिस होती है, और मायोसिस के जरिए जो स्पोर्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ये स्पोर्स जो आप देख सकते हैं, ये स्पोर्स जो प्रोड्यूस हो रहे हैं ये हप्लाइड स्पोर्स हैं, इनमें हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, और ये माइटोसिस के जरिए फर्दर गैमेटोफाइट में तब्दील हो जाते हैं, और गैमेटोफाइट में फर्दर गैमीट्स बनते हैं मेल और फीमेल गैमीट। एक मेल गैमीट बनेंगे और दूसरे फीमेल गैमीट बनेंगे, और मेल और फीमेल गैमीट दोबारा से मिलके जाइगोट बनाएंगे, और जाइगोट जो है फर्दर किसमें तब्दील हो जाएगा, स्पोरोफाइट में। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का जो फिनोमेना है प्लांट्स में या फंजाई में, वो किसकी वजह से हो रहा है, मायोसिस की वजह से। सो होपफुली इट इज क्लियर टू यू। यू कैन गिव योर फीडबैक इन चैट बॉक्स, और इफ यू हैव एनी कंफ्यूजन यू कैन आस्क
question. In next slide, you can see plant life cycle shows alternation of generation. Alternation of generation, as in previous slide I shown you के दो तरह की जनरेशन होती है, एक स्पोरोफाइट जनरेशन होती है और एक गेमेटोफाइट जनरेशन होती है. एक कौन सी होती है? स्पोरोफाइट जनरेशन होती है, जैसा कि ये लिखी हुई है, और दूसरी गेमेटोफाइट जनरेशन होती है. स्पोरोफाइट जनरेशन जो है डिप्लाइड है, 2n है, स्पोरोफाइट जनरेशन 2n है, और जो कि गेमेटोफाइट जनरेशन है वो उसमें हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, हैप्लॉइड है. तो प्लांट लाइफ साइकिल में या फंजाई के लाइफ साइकिल में ये दोनों जनरेशन जो है स्पोरोफाइट गेमेटोफाइट में तब्दील होती है, और गेमेटोफाइट से स्पोरोफाइट. स्पोरोफाइट जो है वो किसको प्रोड्यूस कर रहे हैं? वो गेमेटोफाइट को प्रोड्यूस कर रहे हैं, और गेमेटोफाइट इसी तरह स्पोरोफाइट को प्रोड्यूस कर रहे हैं. इस तरह से ये जनरेशन ऑल्टरनेटिवली एग्जिस्ट करती हैं. तो इस फिनोमेना को हम क्या कहते हैं? ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन. सो प्लांट्स लाइफ साइकिल शोज alternation of generation. So the cells of diploid sporophyte generation undergoes meiosis to produce haploid spores, और वो spores जो हैं mitosis के जरिए gametophyte plants generate कर देता है. और इसी तरह से जो gametes हैं, जो कि male और female gametophyte से produce होते हैं, वो दोबारा मिलकर zygote बनाते हैं, और वो zygote दोबारा से sporophyte में तब्दील हो जाता है. So this process is known as alternation of generation, and it is also done by the help of meiosis. और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि meiosis जो है number of chromosomes को generations में maintain करता है. यहाँ पे आप plants life cycle देख सकते हैं कि sporophyte generation है. यहाँ पे आप clearly इस diagram में देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो है स्पोरोफाइट, यू कैन सी हियर स्पोरोफाइट जनरेशन. तो स्पोरोफाइट जनरेशन क्या है? डिप्लाइड है, और उसमें क्या हो रही है? मायोसिस. और मायोसिस के जरिए यू कैन सी हियर फीमेल और मेल. ये जो साइन है, प्लस का साइन है, ये फीमेल के लिए, और ये जो एरो का साइन है ये मेल के लिए रिप्रेजेंट होता है. तो स्पोरोफाइट जनरेशन में मायोसिस हुई है, और मायोसिस के जरिए जो है फीमेल और मेल स्पोर्स प्रोड्यूस हुए हैं, और फीमेल स्पोर्स जो है फीमेल गेमेटोफाइट में तब्दील हो जाते हैं, और मेल स्पोर्स जो है मेल गेमेटोफाइट में तब्दील हो जाते हैं. हियर यू कैन सी ये फीमेल गेमेटोफाइट है और ये मेल गेमेटोफाइट है, और रिस्पेक्टिवली फीमेल गेमेटोफाइट जो है फीमेल गैमेट्स प्रोड्यूस करेगी, और मेल गैमेटोफाइट जो है मेल गैमेट्स प्रोड्यूस करेंगे, और ये फीमेल गैमेट्स और मेल गैमेट्स मिलके दोबारा क्या बना देंगे? जाइगोट, और वो जाइगोट दोबारा से नया पौधा बन जाएगा जो कि डिप्लॉइड स्पोरोफाइट है. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो मेंटेनेंस ऑफ क्रोमोसोम इन प्लांट्स ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन है, इट इज ऑल्सो डन बाय meiosis process. Hopefully it is clear. So this is the first point of significance of meiosis, which is maintenance of chromosome number in next generation. So the next point is production of variation in the next generation. Production of the variation in next generation. हम आम तौर पे देख सकते हैं कि हमारी जो शक्लो सूरत है वो अपने पेरेंट्स से थोड़ी मुख्तलिफ है. हमारे बहुत सारे करेक्टरिस्टिक्स अपने पेरेंट्स से मिलते हैं, लेकिन कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसे हैं जो कि डिफरेंट हैं, और ये डिफरेंट करेक्टर जो हैं हमारे अंदर आए हैं वो किसकी वजह से हैं? मायोसिस की वजह से. वेरिएशन जो होती है जनरेशन टू जनरेशन वो किसकी वजह से होती है? मायोसिस की वजह से. क्रोमोसोम पेयर ऑफ ईच पेरेंट्स अंडरगोज क्रॉसिंग ओवर. हमने देखा था प्रोफेज वन में जो है क्रॉसिंग ओवर होती है, और क्रॉसिंग ओवर की वजह से डॉटर सेल्स के अंदर जेनेटिक वेरिएशन आती है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होता है, और जेनेटिक वेरिएशन आता है. जैसा कि आप देख सकते हैं कि कुछ लोग जो हैं
वो अपनी जो टंग है उसको रोल कर सकते हैं और कुछ उसको रोल नहीं कर सकते। ये हमने क्लास में भी देखा था ऐसे करके। तो यू कैन अंडरस्टैंड दिस वेरिएशन बिकॉज ऑफ द मायोसिस प्रोसेस। सो दिस इज द सेकेंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि मायोसिस जो है जनरेशंस में वेरिएशंस लेके आती हैं उनके करेक्टरिस्टिक्स में। यहाँ पे एक और देख सकते हैं आप डायग्राम, इसको मैं बाद में एक्सप्लेन करता हूँ, पहले ये हम पढ़ लेते हैं कि व्हेन गैमीट फ्यूज एंड फॉर्म जाइगोट, जब गैमीट बनते हैं और वो फ्यूज होते हैं और जाइगोट बनाते हैं, तो उनका जो जेनेटिक मेकअप है वो बोथ पेरेंट से डिफरेंट हो चुका होता है। क्यों डिफरेंट हो चुका होता है? क्योंकि दोनों पेरेंट सेल्स में पहले क्या हुई है, मायोसिस डिवीजन हुई है, रिडक्शन डिवीजन हुई है, और रिडक्शन डिवीजन के दौरान उनके अंदर जो है क्रॉसिंग ओवर और क्यास्मेटास के जरिए जेनेटिक वेरिएशन आई है। सो दस मायोसिस अलाउ अ स्पीशी टू ब्रिंग वेरिएशन इन द नेक्स्ट जनरेशन, वो वेरिएशन का जरिया बनती है। और ये वेरिएशन जो है हार्मफुल भी हो सकती है और बेनिफिशियल भी हो सकती है, लेकिन ज्यादातर जो मायोसिस का प्रोसेस है अडेप्टेशन के लिए ये बेनिफिशियल होता है। ये एनवायरनमेंट में हमें अडेप्ट करने के लिए फायदामंद साबित होता है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। इसको मैंने इनलार्ज करके दिखाया है कि यहाँ पे दो, आपको यू कैन सी टू बटरफ्लाई हेयर, यू कैन सी हेयर टू बटरफ्लाई, वन इज ऑफ येलो कलर एंड वन इज ऑफ ब्राउन कलर। सो व्हाट इज रिटन हेयर, देयर इज अ जेनेटिक वेरिएशन विद इन अ पॉपुलेशन विच कैन बी इनहेरिटेड। तो यहाँ पे दोनों बटरफ्लाई है और इनमें वेरिएशन है, कलर वेरिएशन है। अब यहाँ पे देखें कि जब ये इनके दरमियान कंपटीशन है, कि जब ये दरख्त वगैरह पे बैठती हैं तो इनके जो मौत है, जो इनकी लार्वा स्टेज है, जो ब्राउन कलर है वो दरख्त के साथ मिक्सअप हो जाती है और जो येलो कलर है वो मिक्सअप नहीं हो सकती। तो इसका नुकसान क्या होता है कि येलो कलर वाली को बर्ड्स जो हैं खा सकते हैं, उसे उस पर उसका शिकार कर सकते हैं, लेकिन जो ब्राउन कलर वाली है उसको वो क्योंकि कलर कॉम्बिनेशन की वजह से नहीं देख सकते, तो वो जो है जिंदा रह जाते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका नतीजा क्या होगा कि जो ब्राउन कलर बटरफ्लाई हैं वो ज्यादा इन्वायरमेंट में पाए जाएंगी, उनकी अडेप्टेशन जो है येलो की निस्बत ज्यादा होगी। तो ये मायोसिस प्रोसेस के वजह से ये अडेप्टेशन आती है ताकि इंडिविजुअल जो है नेक्स्ट जनरेशन में सर्वाइव कर सकें, और इट इज़ अ वेरी बेनिफिशियल फिनोमिना। सो होपफुली इट इज़ क्लियर टू यू ऑल। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी इन चैट बॉक्स। ओके, द नेक्स्ट टॉपिक इज एरर इन मायोसिस, थर्ड पॉइंट आई एम गोइंग टू डिस्कस हेयर, एंड इट इज एरर इन मायोसिस। और इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि मायोसिस वन के दौरान क्या होता है, एनाफेज वन के दौरान क्रोमोसोम नंबर हाफ रह जाते हैं, दोनों सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम हाफ रह जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि पेरेंट सेल के पास जो क्रोमोसोम नंबर है, पेरेंट सेल के पास क्रोमोसोम नंबर 4 है, यहाँ पे 4 क्रोमोसोम आप देख सकते हैं, लेकिन जो उससे मायोसिस वन के दौरान जो क्रोमोसोम रह जाएंगे वो 2-2 क्रोमोसोम रह जाएंगे हर डॉटर सेल में। और फर्दर मायोसिस टू जब होगी तो ये फर्दर 2-2 ही रहेंगे, लेकिन उसमें ये होगा, फर्क क्या होगा कि यहाँ पे सिस्टर क्रोमेटिड अलहदा हो जाएंगे। सो दिस इज अ नॉर्मल डिवीजन ऑफ मायोसिस के वन डिप्लॉयड सेल जो है, वन डिप्लॉयड सेल 4 हैप्लॉयड सेल प्रोड्यूस करता है। लेकिन कुछ कभी प्रॉब्लम भी आ सकती है। प्रॉब्लम कहाँ पे आ सकती है, मायोसिस वन में या मायोसिस टू में? अगर मायोसिस वन में, यहाँ पे अगर आप देखें मायोसिस वन में क्या प्रॉब्लम आ सकती है कि अगर यहाँ पे क्रोमोसोम जो है मायोसिस वन में जो है सेपरेट हो जाते हैं, लेकिन मायोसिस टू के दौरान जो क्रोमोसोम है, यहाँ पे ये वाला सेल अगर आप देखें, यहाँ पे एक क्रोमोसोम अलहदा नहीं हुआ, एक क्रोमोसोम अलहदा नहीं हुआ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक सेल में
आधे क्रोमोसोम आएंगे और एक सेल में ज्यादा आ जाएंगे। ये दोनों सेल नॉर्मल है, लेकिन ये दोनों सेल नॉर्मल नहीं है। तो ये क्या फिनोमिना है? या यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि इन दोनों सेल्स में जो है नंबर ऑफ क्रोमोसोम 1-1 है और यहाँ पे 3-3 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि देर इज अ एम्बिग्युटी, देर इज एन अबनॉर्मैलिटी। सो लेट्स डिस्कस इट, व्हाट काइंड ऑफ एबनॉर्मैलिटी इज इट। हियर यू कैन सी कि ड्यूरिंग एनाफेज वन के दौरान क्या होता है, क्रोमोसोम सेपरेट एंड गो ऑपोजिट, वाइल एनाफेज टू सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट एंड इट इज कॉल्ड डिसजंक्शन। नॉर्मल प्रोसेस क्या है कि मायोसिस वन के दौरान जो है उसमें एनाफेज वन जो होता है, हाफ क्रोमोसोम एक साइड पे चले जाते हैं और हाफ क्रोमोसोम दूसरी साइड पे चले जाते हैं। और जब एनाफेज टू होता है मायोसिस टू के दौरान, वो सिस्टर क्रोमेटिड जो है उनका सेंट्रोमियर अलहदा होता है और हाफ हाफ क्रोमोसोम अलहदा हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक डिप्लॉयड सेल से फोर हैप्लॉयड सेल नॉर्मली इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम के साथ प्रोड्यूस होते हैं। जैसे कि 46, जैसे ह्यूमन की एग्जांपल हम अगर लेते हैं तो पेरेंट सेल में यहाँ पे टोटल क्रोमोसोम कितने हैं, 46, और डॉटर सेल में कितने क्रोमोसोम होंगे, हर हैप्लॉयड सेल में कितने क्रोमोसोम होंगे, 23 क्रोमोसोम। तो दिस इज नॉर्मल डिवीजन एंड दिस कंडीशन इज नोन एज डिसजंक्शन, कि क्रोमोसोम का एक दूसरे से अप्रोप्रिएटली अलहदा हो जाना क्या कहलाता है, नॉन सॉरी डिसजंक्शन। एनाफेज वन और एनाफेज टू के दौरान जो क्रोमोसोम है एक दूसरे से सेपरेट होते हैं और वो नॉर्मली सेपरेट होते हैं और उनका नंबर जो है वो अप्रोप्रिएट रहता है, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिसजंक्शन। लेकिन अगर ये प्रोसेस नॉर्मल नहीं रहता तो फिर क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर एनाफेज वन के दौरान या एनाफेज टू के दौरान क्रोमोसोम अप्रोप्रिएटली या सही तौर पर एक दूसरे से अलहदा नहीं होते तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, नॉन डिसजंक्शन। क्या कहते हैं इसे, नॉन डिसजंक्शन। और इसकी वजह से कुछ गैमेट्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम ज्यादा हो सकता है और कुछ गैमेट्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम कम भी हो सकता है, जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं। अगर यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे ये सेल जो है, ये टू सेल्स हैं, इनमें क्रोमोसोम की तादाद एक ज्यादा है, दो की बजाय यहाँ पे N+1 आ गया, यानी 23+1 24 क्रोमोसोम यहाँ पे आ गए। और यहाँ पे N-1 है कि यहाँ पे जो है एक क्रोमोसोम जो यहाँ पे ज्यादा चला गया वो यहाँ पे कम होगा, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, नॉन डिसजंक्शन। तो ये दोनों मायोसिस वन में भी हो सकता है ये एरर, या मायोसिस टू में भी हो सकता है। सो होपफुली इट इज क्लियर इन दिस डायग्राम। फर्दर यू कैन सी कंपैरिजन ऑफ नॉर्मल मायोटिक डिवीजन और नॉन डिसजंक्शन इन मायोसिस वन और नॉन डिसजंक्शन इन मायोसिस टू। नॉर्मल होपफुली इट इज क्लियर टू यू एंड यू कैन सी नॉन डिसजंक्शन इन नॉन डिसजंक्शन इन मायोसिस वन। हेयर यू कैन सी दैट कि दो क्रोमोसोम तो एक दूसरे से अलहदा हो गए लेकिन एक पेयर अलहदा नहीं हुआ, क्योंकि एक पेयर अलहदा नहीं हुआ यहाँ पे, एक पेयर यहाँ पे अलहदा नहीं हुआ तो उसका रिजल्ट क्या हुआ है। यहाँ पे अगर आप इस क्रोमोसोम को आप देख सकते हैं कि ये होमोलोगस क्रोमोसोम यहाँ पे अलहदा नहीं हुआ तो उसकी वजह से ये कम्प्लीटली इस सेल में चला गया और यहाँ पे इन दोनों सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम ज्यादा हो गए, जबकि ये जो था नॉर्मली इसकी वजह से यहाँ कम चला गया, ये क्रोमोसोम यहाँ पे इस साइड पे कम चला गया। ये जो तीन क्रोमोसोम थे ये तीन क्रोमोसोम इस सेल में आ गए और एक क्रोमोसोम इधर चला गया। तो क्योंकि यहाँ पे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से जो डिवीजन है वो अबनॉर्मल हो गई है, और यहाँ पे इसी वजह से जो है वो आगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन दो सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम ज्यादा हो गए और इसमें क्योंकि क्रोमोसोम कम आया था तो इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम कम हो गए। सो दिस इज नॉन डिसजंक्शन इन मायोसिस वन। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे पेरेंट सेल नॉर्मल है,
यहाँ पे मायोसिस वन जो है नॉर्मली हुई है कि हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम इधर चले गए, हाफ इधर चले गए, ठीक है। नॉर्मली दो क्रोमोसोम इधर चले गए, दो इधर चले गए, यानी 23 इधर चले गए, 23 इधर चले गए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमने देखा कि मायोसिस टू में जो है, जो सेंट्रोमियर है, सेंट्रोमियर एक दूसरे से अपार्ट नहीं हुए, उसकी वजह से ये जो है, ये वाले क्रोमोसोम इस सेल में चले गए और ये वाला इधर चला गया, और इसकी वजह से ये जो है, ये दोनों सेल तो नॉर्मल है लेकिन ये दोनों सेल अब नॉर्मल है। तो मायोसिस टू में अगर डिफेक्ट आता है तो उसकी वजह से हाफ ऑफ दी क्रोमोसोम, हाफ ऑफ दी गैमेट जो है नॉर्मल होंगे और हाफ ऑफ दी गैमेट नॉर्मल नहीं होंगे। लेकिन अगर डिफेक्ट मायोसिस वन में आता है तो चारों के चारों सेल जो है डिफेक्टिव प्रोड्यूस होंगे, अब नॉर्मल प्रोड्यूस होंगे, जिसकी वजह से नेक्स्ट जनरेशन में नंबर ऑफ क्रोमोसोम नॉर्मल नहीं होगा और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स भी नॉर्मल नहीं होंगे। इसकी आम एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, जैसे कि हम अपनी सोसाइटी में ख्वाजा सरा देखते हैं या यूनिक देखते हैं, यूनिक और ख्वाजा सरा, तो उनमें आप देखते हैं कि मेल भी होते हैं और फीमेल भी होते हैं, और उनमें कुछ में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 47 हो जाता है और कुछ में नंबर ऑफ क्रोमोसोम 45 हो जाता है। सो दिस इज अबनॉर्मैलिटी ड्यू टू द डिफेक्ट इन मायोसिस प्रोसेस, जो कि एनाफेज वन में या एनाफेज टू की वजह से होता है। होपफुली इट इज क्लियर टू यू ऑल। नेक्स्ट टॉपिक इज कंपैरिजन ऑफ द माइटोसिस एंड मायोसिस, कंपैरिजन ऑफ मायोसिस एंड माइटोसिस। सो हियर यू कैन कंपेयर द प्रोसेस ऑफ माइटोसिस विद मायोसिस। सो व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन माइटोसिस एंड मायोसिस अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन, यू कैन सी ऑन द स्लाइड एंड रीड इट। अ प्रोसेस ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन विच द सेल डिवाइड इनटू टू प्रोड्यूसिंग आर रेप्लिका विद एन इक्वल नंबर ऑफ क्रोमोसोम इन ईच रिजल्टिंग डिप्लॉयड सेल, दिस इज माइटोसिस। माइटोसिस में क्या होता है कि एक डिप्लॉयड सेल फर्दर दो डिप्लॉयड सेल में प्रोड्यूस होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम होता है, करेक्टरिस्टिक्स सेम रहते हैं, कोई वेरिएशन नहीं आती। जबकि मायोसिस में क्या होता है कि रिप्रोडक्शन इन विच द नंबर ऑफ क्रोमोसोम आर रिड्यूस्ड बाय हाफ प्रोड्यूसिंग टू हैप्लॉयड सेल और अल्टीमेटली फोर हैप्लॉयड सेल। और होती कहाँ पे, अकरेंस के हवाले से अगर आप देखें तो अकरेंस के हवाले से आप देख सकते हैं कि मायोसिस जो है वो माइटोसिस ऑल ऑर्गेनिज्म में हो रही है ये, लेकिन जो मायोसिस है वो सिर्फ और सिर्फ किस में होती है, ह्यूमन में, एनिमल में, प्लांट सेल में और फंजाई के गैमेट सेल में, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माइटोसिस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी इन्वॉल्व है, तो इसलिए ये प्रोकैरियोट्स में भी, प्रोटोजोन में भी, फंजाई में, एल्जी में, सारे ऑर्गेनिज्म में मौजूद है। लेकिन मायोसिस उन्हीं ऑर्गेनिज्म में होती है जिनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, जैसे कि ह्यूमन, एनिमल, प्लांट और फंजाई में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। तो जो ऑर्गेनिज्म जैसे प्लानेरिया है या बैक्टीरिया है, अगर उसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है और सेक्सुअल नहीं होती तो उसमें मायोसिस इन्वॉल्व नहीं होती। और तीसरा डिफरेंस जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन, जैसा कि ऊपर वाले पॉइंट में भी मैंने बता दिया कि माइटोसिस जो है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व है और जबकि मायोसिस जो है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व है। होपफुली इट इज क्लियर। एंड द नेक्स्ट डिफरेंस इज जेनेटिकली डिफरेंस। जेनेटिकली माइटोसिस प्रोड्यूस आइडेंटिकल ऑर्गेनिज्म और सेल्स, माइटोसिस के जरिए जो सेल्स हैं, नए सेल्स बनते हैं, वो आइडेंटिकल हैं, पेरेंट से बिल्कुल हूबहू 100% मुशाबे होते हैं, जबकि मायोसिस में जो नए सेल्स बनते हैं वो हूबहू मुशाबे नहीं होते बल्कि वो डिफरेंट होते हैं, उनमें जेनेटिक वेरिएशन होता है। मायोसिस में नेक्स्ट डिफरेंस है मायोसिस में और माइटोसिस में के जो क्रॉसिंग ओवर है, क्रॉसिंग ओवर का फिनोमेना क्या हमने माइटोसिस में पढ़ा था? नहीं। तो क्रॉसिंग ओवर माइटोसिस में नहीं होती जबकि मायोसिस में क्रॉसिंग ओवर होती है। यस, मिक्सिंग ऑफ क्रोमोसोम टेक प्लेस इन मायोसिस। नेक्स्ट पॉइंट वी हैव डिस्कस पेयरिंग ऑफ
होमोलोगस क्रोमोसोम। तो माइटोसिस में किसी तरह का सिनेप्सिस प्रोसेस या बाइवलेंट फॉर्मेशन हमने नहीं पढ़ा था, जबकि मायोसिस में होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम की जो है पेयरिंग या सिनेप्सिस वगैरह होती है। और नंबर ऑफ डिवीजन जो है हमने देखा था कि माइटोसिस में एक ही प्रोफेज, एक ही मेटाफेज, एक ही एनाफेज यानी एक ही कैरियोकिनेसिस है, जबकि मायोसिस टू में हमने देखा कि मायोसिस वन और मायोसिस टू पाया जाता है। और अगर नंबर ऑफ डॉटर सेल्स की बात करें तो माइटोसिस में वन पेरेंट सेल प्रोड्यूस टू डिप्लॉइड सेल, वन डिप्लॉइड सेल प्रोड्यूस टू डॉटर डिप्लॉइड सेल, जबकि मायोसिस में टू मायोसिस डिवीजन होने की वजह से वन डिप्लॉइड सेल प्रोड्यूस फोर हैप्लॉइड सेल, वन डिप्लॉइड सेल प्रोड्यूस फोर हैप्लॉइड सेल। सो होपफुली इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू। इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी इन द चैट बॉक्स और एज वेल एज यू कैन अनम्यूट योर माइक, यू कैन आस्क क्वेश्चन। सो दिस इज फॉर टूडे, वी विल डिस्कस अपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस इन द नेक्स्ट लेक्चर। सो होपफुली इट इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू।